हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? खैरियत? ठीक ठाक। अच्छा जी, मैं अदनान खान ASRM एमोनिशन बन्नू की तरफ से एक दफ़ा फिर आपसे मुखातिब हूँ और आज हम बात करेंगे कैनिक के पिस्टल DA ब्राउन्स कलर में जो होता है, और ब्राउन्स भी उसको बोलते हैं सिंपली। उसकी सारी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और उसके जो फीचर हैं वो भी आपके साथ डिटेल में शेयर करेंगे। अच्छा जी, आप चेक कर सकते हैं बक्स PT TP9 DA ब्राउन्स। अच्छा, क्या आप चेक कर सकते हैं प्लास्टिक का इसका बॉक्स होता है और TP9DA ब्राउन्स इसका कलर है और ये इसका सीरियल नंबर हो गया। कैनिक इस पे लिखा होता है। अभी दिखाते हैं आपको पिस्टल के साथ एक होल्स्टर, बैक स्ट्रैप्स और एक मैगजीन लोडर और एक एक्स्ट्रा मैगजीन 18 शॉट की ये आती है, और कुछ सफाई का सामान और मैनुअल बुक भी इसके साथ आता है। पिस्टल आपको सिखाते हैं। एक खूबसूरत होल्स्टर इसका आता है। कैनिक का होल्स्टर वैसे भी बहुत ही आला क्वालिटी का होता है, और पिस्टल का आप कलर चेक कर सकते हैं। बहुत ही आला किस्म की फिनिशिंग और कलर में है। ये एक मुनफरिद किस्म का कलर है और ये सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल है। अभी इसका चैम्बर चेक करते हैं। चैम्बर इसका एम्प्टी है। इस पिस्टल की खूबी यह है कैनिक के ओल्ड मॉडल्स की तरह कि इसमें डी काकर लगा होता है। आप देख सकते हैं कि पिस्टल इंडिकेटर आप चेक कर सकते हैं, ये निकला हुआ है, यानी कि पिस्टल लोड है। तो आप इसको सिंपली डी काक कर सकते हैं, जिससे इसके फायरिंग पिन पर भी कुछ प्रेशर नहीं पड़ता और फिर आप आसानी से इसको फायर भी कर सकते हैं, क्योंकि ये डबल एक्शन पिस्टल है और ट्रिगर पुल भी इसका ज़्यादा नहीं होता। खासकर अगर ये लोड हो तो बिल्कुल भी इसका ट्रिगर पुल कम हो जाता है। आप चेक कर सकते हैं आजकल के लेटेस्ट पिस्टल्स की तरह इसका इजेक्टर का जो बटन है वो दोनों साइड पे चेंज हो सकता है, और एक्सेसरी रेल्स इस पे आई हुई है। ये भी आप चेक कर सकते हैं। हर किस्म की एक्सेसरी इस पे लगा सकते हैं। बैरल लेंथ इसकी तकरीबन 3.8 इंचज़ इसकी बैरल लेंथ है, यानी कि 4 इंच, और वज़न इसका होता है 800 ग्राम, और सेम एज 9mm इसकी मजल वेलोसिटी, सारी चीज़ें तकरीबन ही 9mm पिस्टल, क्योंकि ये एक 9mm कैलिबर का पिस्टल है और स्टैंडर्ड साइज़ का पिस्टल है, और 17 ग्लाक जितना इसका साइज़ होता है। इसकी एक खूबी ये भी है कि ये आपको बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी देता है फायर के दौरान, और रिलायबिलिटी में भी कैनिक का कोई मुकाबला नहीं है आजकल मार्केट में। डिकाकर तो आप समझ गए होंगे। ये एक दफ़ा फिर मैं आपको समझाता हूँ। जब पिस्टल आपका लोड हो और आप उसको डीकाक करना चाहते हैं तो इससे ये डीकाक हो जाता है, मगर फायर भी नहीं करता। अभी बात करते हैं इसके प्राइस की। अच्छा जी, ये मॉडल जो कि कैनिक में अभी आजकल थोड़ा कम हो गया है और नए मॉडल इसके आ रहे हैं, तो इसकी कीमत जो है वो नए मॉडल से थोड़ी ज़्यादा होती है। इसकी कीमत 2,30,000 से लेके 2,40,000 तक की आजकल के मार्केट में है। तो आज की वीडियो में इतना ही। इंशाल्लाह आइंदा किसी और टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।